दोस्तों आप सबको जय मसीह की, प्रभु आपको आशीष दे। आज मैं आपको एक बहुत स्पेशल इंसान से मिलवाने के लिए जा रहा हूं जो कि मुझे बहुत स्पेशल लगे, आपको ये बहुत स्पेशल लगेंगे क्योंकि सचमुच में मैं आपको बताना चाहता हूं। ये भाई पंजाब से आए हैं हमारे पास, पंजाब से ये बिशप जी से मिलने के लिए आए हैं, मैं आपको बताना चाहता हूं। और इन भाई के मैं आपको बता दूं कि ये भाई जो है अभी टोटली ब्लाइंड हैं। ये इनको जब बिशप जी के बारे में पता लगा तो ये पंजाब से आए हैं और इनके साथ जब मैं कुछ देर बैठा, इनके साथ जब मैंने बात किया तो मुझे अभी पता लगा कि किस तरह से इनको परमेश्वर ने एक बहुत अच्छा गिफ्ट दिया है जो कि हम आपको इस वीडियो के अंदर दिखाने के लिए जा रहे हैं। मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहता हूं कि आप इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी करें लोगों के अंदर, क्योंकि सचमुच में ऐसा टैलेंट लोगों तक पहुंचना चाहिए। जब अन्य जातियों में ऐसे टैलेंट लोगों तक पहुंचते हैं तो क्या हम मसीह होकर के ऐसे टैलेंट को आगे नहीं बढ़ा सकते? मैं आपको बोलना चाहता हूं आप इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। अभी मैं आपको इन भाई का टैलेंट दिखाने के लिए जा रहा हूँ और ये भाई बताएंगे अपना नाम और ये कहाँ से आए हैं, और ये अभी बताएंगे कि ये पीछे से कहाँ से रहने वाले हैं। सब कुछ इसी वीडियो में आपको बताएंगे। चलिए देखते हैं इस टैलेंट को जो परमेश्वर ने इनको दिया है। यीशु तेरे भरोसे मेरा परिवार है, यीशु तेरे भरोसे मेरा परिवार है। तू ही मेरी नाव का माझी, ओ तू ही मेरी नाव का माझी, तू ही पतवार है। यीशु तेरे सहारे मेरा परिवार है, यीशु तेरे सहारे मेरा परिवार है। मैंने अब छोड़ी चिंता, तेरा जो साथ पाया, तुझको जब भी पुकारा अपने ही साथ पाया। हो मैंने अब छोड़ी चिंता, तेरा जो साथ पाया, तुझको जब भी पुकारा अपने ही साथ पाया। अब तो तेरे हवाले, ओ अब तो तेरे हवाले मेरा घर बार है। यीशु तेरे सहारे मेरा परिवार है, यीशु तेरे सहारे मेरा परिवार है। मुझको अपनों से बढ़कर सहारा तूने दिया है, जिंदगी भर जीने का गुजारा तूने दिया है। ओ मुझको अपनों से बढ़कर सहारा तूने दिया है, जिंदगी भर जीने का गुजारा तूने दिया है। मुझ पर तो यीशु तेरा, मुझ पर तो यीशु तेरा बड़ा उपकार है। यीशु तेरे सहारे मेरा परिवार है, यीशु तेरे सहारे मेरा परिवार है। सबको जय मसीह की। तो दोस्तों मैं आपको बताना चाहता हूँ ऐसा टैलेंट नहीं दबना चाहिए, क्योंकि मैं आपको बता दूँ अन्य जातियों में आपने देखा है छोटे छोटे लोग गाने गा करके बहुत आगे चले जाते हैं, क्योंकि उनको शेयर मिलते हैं। लोग उनकी वीडियोस को देख करके छोड़ते नहीं, ग्रुप्स में शेयर करते हैं, अपने दोस्तों अपनी फैमिलियों में शेयर करते हैं। मैं चाहता हूं कि जब ये भाई प्रभु के लिए गाने को गा रहा है, जब प्रभु की इतनी अच्छी आराधना कर सकता है, तो क्यों ना आप इस भाई को सपोर्ट करें, आप इस भाई को बढ़ाएं, आप इस भाई को बढ़ाने के लिए सहायता करें। इस भाई की जितनी भी वीडियोस हम अपने यहाँ से डालेंगे आने वाले टाइम में भी, तो आप इनको ज़रूर शेयर कीजिएगा और इस भाई को सपोर्ट भी कीजिएगा। परमेश्वर इस भाई को बहुत ब्लेस करें। हम आशा करते हैं कि आप इस वीडियो को शेयर करेंगे और इस भाई को आप और ज़्यादा अपना सपोर्ट और प्यार देंगे, जिससे ये भाई भी खुश होगा और ये भाई प्रभु की आराधना को और भी अच्छे से कर पाएगा। सबको जय मसीह की, प्रभु आपको आशीष दे। मिलते हैं फिर नए किसी और वीडियो में, तब तक के लिए सबको जय मसीह की। दोस्तों अभी आपने इनको सुन लिया। अगर आपको इनका ये टैलेंट अच्छा लगा हो तो मैं आपको बताना चाहता हूं इन भाई का नाम है भीम प्रसाद, और अगर आप इनकी कुछ भी अपनी तरफ से आर्थिक सहायता करना चाहते हैं तो मैं आपको इनका नंबर दे देता हूं। आप इनसे फोन करके कांटेक्ट करके इनके लिए कुछ भी अगर आप मदद इनकी करना चाहें तो कर सकते हैं। इनका नंबर है 9510897243। ये इनका नंबर है। इनका नाम है भीम प्रसाद, यूपी के रहने वाले हैं, वैसे जलंधर में रहते हैं। वीडियो अच्छा लगा हो तो जरूर शेयर कर दें। फिर मिलते हैं किसी और नई वीडियो में, तब तक के लिए सबको जय मसीह की, प्रभु आपको आशीष दे।